Hello, Dr. Sim Panels. Very good evening to all of you. Hope you guys are doing absolutely fine. Today in this video, we're gonna discuss about some basic question which has been asked to us multiple of the times. The reason is very simple, because in this session, the cutoff has reduced to the 0th percentile, and there are multiple of the candidates who will be participating in this counseling at the very first time. So we're gonna discuss some very important queries and regarding your counseling. The latest schedule is already here. So we're gonna give the complete information regarding your counseling, how to do your choice filling, how to do your registration, which are all the documents required, in which all states you can apply, at the same time how to go for the clinical seats even if you are just eligible. And again, there is a saying that if your score is below 200, you can't get a clinical seat. So in this video, we will be discussing on these topics. Before that, if you're new on this channel, if you haven't subscribed to our YouTube channel Admission Media, then do subscribe it, because whatever the latest update and the everything, we are continuously posting the video, as well as do join our Telegram channel Admission Media. The every state detail and the information bulletin, the PDF and everything we are sharing there, as well as if you are newly eligible candidate, then we have created a separate WhatsApp community for regarding your every query. So if you haven't joined that group, again do join it. The link is in comment section. You can join it from there. If I talk about the list, first talk about the counseling schedule, then your counseling schedule has been published, and as per it, from 20th of September to 25th of September, your registration will be there, payment will be there, as well as the choice filling will be also open. Since tomorrow, your choice filling, payment, registration, fresh choice filling will be there. The seat matrix is already available. We have already posted a complete video regarding that exactly in which branch, how many seats are there, how many clinical seats are there, how many non-clinical seats are there, what is virtual vacancy, what is clear vacancy, and what is newly added seat, we have already cleared. But phir bhi main aapko ek idea de dun. Virtual vacancies are those seats mainly on which if someone has already joined a seat, matlab ki round 1 mein kisi ne us seat ko join kar rakha hai ya round 2 mein kisi ne usko join kiya hua hai, and they are going for the upgradation, kyunki is bar aapki round 3 mein bhi upgradation ke liye diya gaya tha. तो मेनली वर्चुअल वैकेंसीज की वो सीटें हैं जो बच्चे अपग्रेड कर रहे हैं अपनी सीटों को. चॉइस फिलिंग के टाइम पे आप इसको भी फिलअप कर सकते हो विदाउट एनी डाउट. क्लियर वैकेंसीज आर दोज वैकेंसी जिस पे अभी कोई अलॉटमेंट या कोई ज्वाइनिंग नहीं हुई है. वर्चुअल वैकेंसी पे ऑलरेडी अलॉटमेंट हुआ है किसी को, उनकी सीट अगर अपग्रेड होती है तभी वो सीट आपको अलॉट होगी. अगर सामने वाले को अपग्रेड नहीं हुआ तो डैट सीट वोंट बी अलॉटेड टू यू. बट क्लियर वैकेंसी में ऐसा कुछ भी नहीं है, आप फिलअप करते हो, आपके रैंक के अकॉर्डिंग वो सीटें अलॉट होती हैं. ये मेनली जो नए कैंडिडेट्स हैं, जो न्यूली एलिजिबल हुए हैं या जो फर्स्ट टाइम एलिजिबल हुए हैं या जो फर्स्ट टाइम काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उनके लिए इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ. बात करूँ रजिस्ट्रेशन के लिए, तो ऑल इंडिया की रजिस्ट्रेशन आपके कल से स्टार्ट हो रही है, 25th ऑफ सेप्टेम्बर तक है. मीन टाइम पर आपको एक ईमेल आईडी भी प्रोवाइड किया जाएगा जिसमें सारे कैंडिडेट्स अपने NRI डॉक्यूमेंट्स को उसके अकॉर्डिंग में प्रेफरेंस ऑर्डर में पुटअप करके मेल करेंगे, एंड उसके बाद इनकी कन्वर्जन की जाएगी, NRI कैंडिडेट्स की लिस्ट आएगी. एज पर डेट ये NRI सीटों को भी फिल कर सकते हो. नॉर्मल कैंडिडेट्स जिनके उन्होंने NRI में कन्वर्जन नहीं किया है, उनको NRI सीटें नहीं दिखेंगी. जो ऑलरेडी FOC हैं या जो ऑलरेडी NRI कैंडिडेट्स, उनको भी दिखेंगी. NRI कैंडिडेट्स एट द सेम टाइम NRI के लिए अप्लाई करेंगे, साथ में इफ दे विश टू डू द चॉइस फिलिंग फॉर मैनेजमेंट कोटा, देन अगेन आप वो भी कर सकते हो, उसमें भी प्रॉब्लम नहीं है. टोटल NRI सीटें कितनी हैं, उनकी काउंटिंग कितनी है, ब्रांच वाइज काउंटिंग कितनी है, कौन सी कॉलेज में कितना है, इसके लिए मान लीजिए मैंने ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में आपसे डिस्कस किया हुआ है. अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक अगेन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाके जरूर देखिए, वहां से क्लियरिटी मिल जाएगी. सेकेंड पॉइंट मैं बात करूँ रजिस्ट्रेशन के लिए, तो स्टेप ऑफ रजिस्ट्रेशन क्या है, हाउ टू डू योर रजिस्ट्रेशन करेक्टफुली, वॉट आर द डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड, हाउ टू डू द स्टेप वाइज रजिस्ट्रेशन, इसके लिए ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बना रखी है, अगेन जो एलिजिबल कैंडिडेट्स थे उनके लिए थी. उस वीडियो को आप जाके देख के अपने ऑल इंडिया के रजिस्ट्रेशन उसके अकॉर्डिंग कर सकते हो, क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होंगे, कैसे प्रोसीड करना चाहिए, उसके लिए भी आप वहां से देख सकते हो. इफ आई टॉक अबाउट द सिक्योरिटी डिपॉजिट, 2 लाख रुपीज सिक्योरिटी डिपॉजिट रहेगी अगर आप ऑल इंडिया प्लस डीम यूनिवर्सिटीज के लिए अप्लाई करते हो. 25,000 रहेगी अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो और सिर्फ गवर्नमेंट में गवर्नमेंट DNB डिप्लोमा सीटों के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो. इन दैट केस अगर मैं बात करूं आपके कैटेगरी कन्वर्जन की, मतलब कि अगर आप किसी और कैटेगरी से बिलोंग करते हो, सर्टिफिकेट नहीं रहती है और आप उसको जनरल में कन्वर्ट करना चाहते हो, तो विदाउट एनी डाउट रीसेट ऑप्शन अवेलेबल किया जाएगा जिसमें आप ये कर सकते हो. इन द मीन टाइम इफ यू वॉन्ट टू गो बैकवर्ड, लाइक कि आप जनरल कैटेगरी से OBC में जाना चाहते हो
या जनरल कैटेगरी से किसी और कैटेगरी में जाना चाहते हो तो ये निगेटिव साइड में आपका ऑप्शन नहीं दिया जाता है, सिर्फ किसी और कैटेगरी से आप जनरल में प्रोसीड कर सकते हो बट जनरल से आप रिवर्स नहीं जा सकते हो। इन द मीन टाइम ऑल इंडिया में टोटल 50% सीट्स होती हैं, डीम्ड यूनिवर्सिटीज की 100% काउंसलिंग आपकी एमसीसी ही करेगी, इट विल बी टोटली ऑनलाइन। तो आपके पोर्टल में जो भी आप चॉइस फिलिंग करोगे उसके अकॉर्डिंग आपको सीट अलॉटमेंट होती है, मैनेजमेंट एज वेल एज एनआरआई एज द कैटेगरी। आई मीन अगर मैं बात करूँ यहाँ पे आप एलिजिबल हुए हो एंड यू आर लुकिंग फॉर अ हायर क्लिनिकल ब्रांचेज और आप क्लिनिकल ब्रांचेज देख रहे हो या आप गवर्नमेंट सीटें देख रहे हो इवन इन द डीएनबी और डिप्लोमा, तो जस्ट एलिजिबल होने के बाद आपको कोई भी क्लिनिकल सीट नहीं मिलेगी इन द गवर्नमेंट कॉलेज। लेट मी क्लियर वेरी थिंग, आपको कोई भी क्लिनिकल सीट नहीं मिलेगी इन द गवर्नमेंट कॉलेज। प्राइवेट और डीम्ड की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, प्राइवेट में दो टाइप की सीटें आती हैं, मतलब कि एक डीम्ड यूनिवर्सिटीज की काउंसलिंग होती है जो अभी आप यहाँ पे पार्टिसिपेट करोगे, एट द सेम टाइम स्टेट प्राइवेट कॉलेजेस के भी ऑप्शन होते हैं जिसके लिए आपको हर एक अलग अलग स्टेट के प्राइवेट कॉलेजेस में पार्टिसिपेट करने के लिए उस स्टेट के पर्टिकुलर स्टेट काउंसलिंग में आपको पार्टिसिपेट करना होता है। सपोज दैट आपको यूपी के प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना है तो आपको यूपी स्टेट की काउंसलिंग करनी होगी, आपको राजस्थान के प्राइवेट कॉलेजेस में एडमिशन लेना है तो आपको राजस्थान की काउंसलिंग करनी पड़ेगी, हिमाचल प्रदेश में सीट लेना चाहते हो वहाँ के प्राइवेट कॉलेजेस में तो आपको हिमाचल प्रदेश की स्टेट काउंसलिंग करनी होगी, बिहार में सीट चाहिए तो बिहार के प्राइवेट कॉलेजेस में अगर सीट चाहिए तो आपको बिहार स्टेट में काउंसलिंग करनी पड़ेगी। मतलब कि अभी एलिजिबिलिटी जीरो कर दी गई है तो ईच एंड एवरी कैंडिडेट कैन पार्टिसिपेट इन ईच एंड एवरी स्टेट, बट द रूल इज वेरी सिंपल, ऑल इंडिया काउंसलिंग में अगर सीट मिल जाएगी तो मल्टीपल ऐसे स्टेट्स हैं जो आपको अपने स्टेट से पार्टिसिपेट नहीं करने देंगे और आपको एलिमिनेट कर देंगे। फॉर एग्जाम्पल महाराष्ट्र, अगर आपको ऑल इंडिया राउंड थ्री में कोई भी सीट अलॉट हो जाती है वेदर क्लिनिकल और नॉन क्लिनिकल, आपको महाराष्ट्र स्टेट के राउंड थ्री में पार्टिसिपेट नहीं करने देंगे और रजिस्ट्रेशन भी आपको नहीं मौका दिया जाएगा कि आप रजिस्ट्रेशन भी कर सको, या रजिस्ट्रेशन हो भी जाएगा तो आपको एलिमिनेट कर देंगे। तो ये चीज़ें आप ध्यान में रख के चलें, अगर आपको क्लिनिकल सीटें चाहिए विदाउट एनी डाउट आपकी एलिजिबिलिटी है तो वी कैन डू द सीट, क्योंकि अगर आप खुद से अपनी काउंसलिंग करोगे तो आप नॉर्मल वे में कोई भी ऑप्शन पुटअप करोगे और आप नॉन क्लिनिकल भी पुटअप कर दोगे तो सीटें हो सकती हैं आपको अलॉट हो जाएं इन द डीम्ड एज वेल एज द गवर्नमेंट कॉलेजेस लाइक एनाटॉमी फिजियोलॉजी दीज ब्रांचेस। बट अगर आपको प्राइवेट में क्लिनिकल सीटें चाहिए या आपको सिर्फ क्लिनिकल सीटें चाहिए तो वी रिक्वेस्ट एज वेल एज वी गाइड यू कि आपको ऑल इंडिया में गलती से भी नॉन क्लिनिकल सीटें नहीं भरनी है, क्योंकि अगर आपने फिलअप कर दी तो आपको काउंसलिंग से बाहर कर दिया जाएगा। एंड इफ आई से कि जो एक बात आ रही है निकल के कि बिलो 200 नो क्लिनिकल सीट विल बी गिवन, विदाउट एनी डाउट ऑन कैमरा आई एम सेइंग लीगल प्रोसेस के वेज के थ्रू आपके पास, इट्स वेरी सिंपल, आपके पास कोई भी पेशेंट आता है तो यू नेवर गिव द गारंटी कि मैं 1010% बचा लूंगा, बट यू ट्राई योर लेवल बेस्ट, समटाइम्स यू ऑल्सो गेट फेल्ड एंड समटाइम्स यू सक्सीड ऑल्सो। इन द सेम वे आई एम सेइंग कि अगर आपके पास ब्रांच चाहिए और बजट है, मोर देन इनफ बजट है, बजट ऑलरेडी रेडी रखा है आपने, बजट को और थोड़ा पुशअप करना पड़ेगा, चीजों के साथ आप अग्री करते हो तो लीगल वेज में, दैट इज एज पर द गाइडलाइन ऑफ सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, NMC, MOHF, MCC, इसके अकॉर्डिंग आपको सीट अलॉट करा के देंगे, 110% करके देंगे। कहाँ पे मिलेगी, कैसे मिलेगी, किस बजट में मिल सकती है, किस रेंज में मिल सकती है, फॉर ऑल दो डिटेल्स आप हमारी प्रीमियम काउंसलिंग सर्विसेज के प्रोसीड कर सकते हो, कंप्लीट डिटेल आपको हमारी वेबसाइट admissionmedia.in पे मिल जाएगी। दूसरा क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ, स्कोर कार्ड अभी तक जिनके भी डाउनलोड ऑप्शन नहीं आ रहे थे, करेंटली यू कैन विजिट टू द NBA वेबसाइट, वहाँ पे स्कोर कार्ड अवेलेबल करा दिया गया है, आप वहाँ पे कर सकते हो। एट द टाइम ऑफ ज्वाइनिंग आपको क्या लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होते हैं वो ऑलरेडी हमने अपने टेलीग्राम चैनल में शेयर करके रखा हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देख सकते हैं। NRI डॉक्यूमेंट्स कैसे बना सकते हैं, क्या ऑप्शंस होते हैं, NRI सीटों के लिए क्या बजट होगा, NRI की सीटें मैनेजमेंट में कन्वर्ट होती हैं आपकी डीम्ड यूनिवर्सिटीज के अंदर राउंड थ्री में ही, बट आई थिंक कि सीटें ऑलरेडी बहुत लिमिटेड थी, अप्रॉक्सीमेटली 200 to 250 आपकी हायर क्लिनिकल सीटें अवेलेबल थी मैक्सिमम, इंक्लूडिंग योर डर्मा, रेडियो, मेडिसिन, गायनी, पीडिया, ऑर्थो, तो अभी उससे कहीं ज़्यादा कैंडिडेट्स रहेंगे क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो ऑलरेडी एलिजिबल थे टिल योर राउंड टू बट उनको सीटें नहीं मिली थी, उन्होंने सीटें ड्रॉप की हुई हैं, सिक्योरिटी अमाउंट फोरफिट किया हुआ है, वो फिर से राउंड थ्री में पार्टिसिपेट करेंगे क्योंकि रूल्स अलग थे। रूल्स क्या था मैं आपको बता दूं,
ऑलरेडी ये रूल था कि अगर आपने राउंड टू की सीट को ज्वाइन कर लिया है तो आप उसको अपग्रेड कर सकते हो, लेकिन सीट को आप छोड़ नहीं सकते हो। लेकिन इस चक्कर में मल्टीपल कैंडिडेट्स ने क्या किया है कि अपनी सीटें छोड़ दी हैं, जिनको अलॉटमेंट हुई थी उन्होंने भी अपनी सीटें छोड़ी हैं और वो फिर से काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करेंगे। कुछ चीज़ों को मैं क्लियर कर दूं, आप सारे स्टेट्स में काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हो इंक्लूडिंग ऑल इंडिया, लेकिन जहां जहां पे आपको अलॉटमेंट होगा वहां वहां की आपकी सिक्योरिटी अमाउंट फोरफिट हो जाएगी। अगर आपको कोई अलॉटमेंट नहीं होता है तो आपकी जो भी सिक्योरिटी अमाउंट आप पेमेंट करते हो वो आपको रिफंड हो जाएगा। तो मेक श्योर आप अपने ऑल इंडिया चॉइसेस में सारे ऑप्शंस ना पुटअप करें, जो ब्रांचेस चाहिए वही पुटअप करिए, क्योंकि अगर आपको नॉन क्लिनिकल भी अलॉट हो जाता है तो क्लिनिकल सीटों के लिए आप स्टेट्स में एलिजिबल नहीं रहोगे, स्टेट्स की एलिजिबिलिटी ही चली जाएगी। इसलिए चीज़ों को ध्यान रखें, सारे स्टेट्स में पार्टिसिपेट कर सकते हो आप। कुछ ओपन स्टेट होते हैं, कुछ क्लोज स्टेट होते हैं। ओपन स्टेट वो होते हैं जैसे कि आपका यूपी, बिहार, राजस्थान, आंध्रा, तेलंगाना, महाराष्ट्र आपका क्लोज स्टेट है, गुजरात आपका क्लोज स्टेट है। क्लोज स्टेट मतलब वो स्टेट जहाँ पे सिर्फ उस स्टेट के पर्टिकुलर डोमिसाइल कैंडिडेट, जिनका होम डोमिसाइल वो है या जिन्होंने MBBS वहाँ से किया हुआ है, वो अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अदर स्टेट के बच्चे वहाँ पे नहीं अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि महाराष्ट्र क्लोज स्टेट है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ महाराष्ट्र कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे, बाकी कैंडिडेट्स वोंट बी एलिजिबल टू पार्टिसिपेट इन द स्टेट काउंसलिंग। गुजरात एट द सेम टाइम, मैं बात करूं MP और राजस्थान में एक नया रूल है। नया रूल मैं आपको क्लियर कर दूं, एलिजिबिलिटी के लिए ये रूल लास्ट ईयर तक राउंड टू में हुआ करता था, बट इस बार ये राउंड थ्री में अप्लीकेबल है। द रूल इज सिंपल कि ये सारे स्टेट महाराष्ट्र एज वेल एज सॉरी राजस्थान और MP में जितने भी बाहर के बच्चे हैं ये ओपन स्टेट हैं, बट ये पहले अपने स्टेट को प्रेफरेंस देंगे। मतलब कि अगर इनके स्टेट का कोई भी कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई किया हुआ है तो पहली मैनेजमेंट कोटा की सीट हो या स्टेट कोटा की सीट हो, पहले उनके स्टेट के बच्चों को अलॉट होगी। अगर उनके स्टेट का बच्चा वहाँ पे नहीं अवेलेबल होता है या उन्होंने अप्लाई नहीं किया है तभी बाहर के बच्चों को अलॉटमेंट मिलेगा। मतलब कि राजस्थान में अभी 50,000, 60,000, 45,000 तक के रैंक के बच्चों को रेडियो डर्मा मेडिसिन नहीं मिला है बिकॉज ऑफ द दिस क्लॉज। लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग अगर आप ट्रेंड फॉलो कर रहे हो तो लास्ट ईयर के रूल्स एंड रेगुलेशन भी समझो आप। अभी तक जितने भी आपको काउंसलर्स ने ज्ञान दिए होंगे या जितने ने भी बातें बताई होंगी, सबने आपको XYZ ब्रांच ऑप्शन के साथ आपको बजट बताई होगी, नेगोशिएशन होगा। इस बार रूल्स रेगुलेशन भी अलग हैं, वो भी आपको समझना पड़ेगा। यूपी की काउंसलिंग में लास्ट ईयर तक काउंसलिंग ऑफलाइन हुआ करती थी, सारे स्टेट के कैंडिडेट वहां पे पार्टिसिपेट कर सकते थे, लेकिन बहुत लिमिटेड कैंडिडेट ही वहां पे फिजिकली ट्रेवल करके जाते थे। इन दिस सेशन यूपी की काउंसलिंग ऑनलाइन है, तो 210 वाला बच्चा भी अपने घर से पार्टिसिपेट करेगा और 290 वाला कैंडिडेट भी अपने घर से पार्टिसिपेट करेगा और चॉइस फिलिंग करेगा। तो यू कैन अंडरस्टैंड कि सीटें किसे मिलेंगी। लास्ट ईयर अगर 200 पे एनाटॉमी या सॉरी 200 नंबर पे अगर आपको 201 नंबर पे अगर आपको एनेस्थीसिया मिला है, इट डजेंट गिव्स द गारंटी कि आपको इस सेशन में भी सीटें मिल जाएंगी। लास्ट ईयर चीजें अलग थी, इस बार चीजें अलग हैं। लास्ट ईयर सेकेंड राउंड में ही आपका रिवाइज कट ऑफ आया था और मल्टीपल स्टेट्स ने रजिस्ट्रेशन ओपन किए थे। इस बार राउंड थ्री में आपका रिवाइज कट ऑफ आया है, आने के चांसेस क्या थे कैसे थे ऑलरेडी मैंने बता रखे हैं। सिंस द बिगिनिंग हमने जितनी भी बातें बताई हैं सारे वीडियोस अवेलेबल हैं, चाहे वो आपके इंटर्नशिप एलिजिबिलिटी की बात हो, पोस्टपोनमेंट की बात हो, काउंसलिंग शेड्यूल की बात हो, रिवाइज कट ऑफ की बात हो, जितने भी डेट हमने मेंशन किए हैं एग्जैक्टली ऑन द सेम डे एंड द सेम टाइम द थिंग्स विल हैपन एंड इट हैज बीन देयर, द ट्रैक रिकॉर्ड इज ऑलरेडी देयर, आप जाके चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको समझ के चलना पड़ेगा। सारे स्टेट्स में आप पार्टिसिपेट रजिस्ट्रेशन कर सकते हो बट पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हो, क्योंकि मल्टीपल ऑफ द स्टेट्स अपनी मॉपअप एज वेल एज द राउंड थ्री एंड राउंड फोर, दैट इज मॉपअप और स्ट्री राउंड ऑफलाइन रखेंगे। मीन्स आपको फिजिकली वहां पर जाके पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। तो ये चीजें ध्यान रखें, अब इससे आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि कहाँ की काउंसलिंग करें, कहाँ की नहीं करें, कहाँ पे आपको सीटें मिल सकती हैं। सपोज डेट आप किसी ए स्टेट में गए, फिजिकली वहां पे प्रेजेंट हुआ और आपके रैंक तक आते आते सीटें खत्म हो गई, जबकि दूसरे स्टेट में बी में आप अगर जाते तो आपको सीटें मिल सकती थी। ये चीजें आपको तभी आइडिया लगेंगे जब आप लास्ट ईयर के डेटा पर न प्ले करके एक परफेक्ट और एक अच्छे काउंसलर के साथ प्रोसीड करोगे हु हैज एक्सपीरियंस इन दिस फील्ड। विदाउट एक्सपीरियंस नथिंग कैन बी डन। और उसका एक एग्जाम्पल मैं आपको सिर्फ इससे देना चाहूंगा, when people were telling multiple of the reasons that this revised cut off is delaying due to this reason XYZ, this date will come XYZ dates were giving,
We have given the date that the your revised cutoff will be around 17, 18, 19 and 20 and on yesterday your revised cutoff got published. तो ये चीजें आपको समझनी पड़ेंगी. Experience does matter because if experience doesn't matter then how a senior doctor has more value compared to a junior doctor of first year MBBS candidate. तो ये चीजें आपको समझनी पड़ेंगी. जितनी ज्यादा एक्सपीरियंस रहेंगी उतनी ज्यादा आपको हेल्प मिलेंगी. इसके अलावा अगर आपको कोई और क्वेश्चन है, कोई आपको और क्वेरी है या आपको जानना है कि आपके रैंक के अकॉर्डिंग कहाँ पे सीटें मिल सकती हैं, किस बजट में सीटें मिल सकती हैं, एंड अगेन आई एम रिपीटिंग, अगर आपको ब्रांच का ऑप्शन है तो अपने कॉलेज और अपने स्टेट का प्रेफरेंस का ऑप्शन आपको ड्रॉप करना पड़ेगा. फ्लेक्सिबिलिटी होनी पड़ेगी यहाँ पे. एट द मीन टाइम अगर आपको स्टेट या कॉलेज का प्रेफरेंस है तो आपको अपने ब्रांच ऑप्शन के साथ थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी लानी पड़ेगी. एंड विदाउट एनी डाउट हम आपको क्लिनिकल, नॉन क्लिनिकल, एक्सपायर्ड सारे ब्रांच अलॉट करा के दे सकते हैं एज पर योर रैंक, एज पर योर ब्रांच, एज पर योर बजट. गवर्नमेंट सीटें आपके लिए नहीं रहेंगी क्योंकि नॉन क्लिनिकल के लिए आप ट्राई कर सकते हो. नॉन क्लिनिकल की ही सीटें मिल सकती हैं. मैनेजमेंट कोटा या एनआरआई कोटा में सिर्फ और सिर्फ एमडीएमएस की सीटें आती हैं. डिप्लोमा और डीएनबी की सीटें सिर्फ और सिर्फ आपके ऑल इंडिया रैंक के अकॉर्डिंग जाती हैं. और अगर मैं बात करूँ एक एग्जाम्पल से तो अभी भी ऐसे मल्टीपल कैंडिडेट्स हैं जिनके स्कोर 320, 330 या 350 तक है, मतलब कि ऑल इंडिया रैंक सम में अराउंड 90,000, 70,000, 60,000 तक है और इनको अभी भी क्लिनिकल सीटें या डीएनबी या डिप्लोमा की सीटें नहीं मिली हैं. तो अगर आप सोच रहे हो कि आपके रैंक पे आपको डीएनबी या डिप्लोमा की सीट मिल जाएगी तो बिलीव मी इट्स अ वेरी हार्श रूट एंड वी आर रियली सॉरी बट द ट्रूथ इज दैट कि आपको नहीं मिलेगी. आप नॉन क्लिनिकल सीटें ले सकते हो अगर गवर्नमेंट में चाहिए. अगर आपके रैंक 200 या 250 के अप्रॉक्स में स्कोर है तो नॉन क्लिनिकल आपको गवर्नमेंट में विदाउट एनी डाउट मिलेगी. पैथोलॉजी पीएसएम तक भी चांसेस रहेंगे. पैथोलॉजी की मैं बात करूं जनरल कैटेगरी में 70,000 तक भी अभी तक पैथोलॉजी नहीं अलॉट हुआ है, मतलब कि ऑलमोस्ट 370-380 तक के कैंडिडेट्स को नहीं मिला है. तो अगर आप सोच रहे हो कि आपको मिल जाएगा इट्स नॉट गोना हैपन. काउंसलिंग फेयर इनफ होगी बट इन द मीन टाइम हायर क्लिनिकल ब्रांचेस भी अगर आपकी एलिजिबिलिटी स्कोर पे चाहिए तो आपके पास बजट होना चाहिए. विदाउट एनी डाउट आपको रेडियो, डर्मा, मेडिसिन, एक्सवाइजेड जितने भी ब्रांचेस चाहिए अलॉट करके देंगे. कैसे मिलेगी, कहाँ पे मिलेगी, इन तमाम चीज़ों के लिए आप हमारे ऑफिसेज को विजिट कर सकते हो. आवर ऑफिस इज अवेलेबल इन पुणे एंड बैंगलोर. एनी टाइम यू कैन मीट डाउन टू अस. आप हमारे अपॉइंटमेंट ले सकते हो. हमारे हेल्पलाइन नंबर ऑलरेडी अवेलेबल है. अगर आपको फोन नहीं रिसीव हो रहे हैं तो जस्ट ड्रॉप योर स्कोर कार्ड विथ योर ब्रांच एंड बजट ऑप्शन एंड एज पर डैट वी कैन डिस्कस इट आउट. एंड अगर आपको लगता है कि वी आर द ऑथेंटिक पीपल और आप हमारे साथ अभी तक हमने जितनी भी चीज़ें आपको बताई हैं या जितने भी इन्फॉर्मेशन दिए हैं या अगर आप प्रीवियसली जाके भी हमारे ट्रैक रिकॉर्ड को चेंज करते हो, इस सेशन में हमने जितनी भी चीज़ें बोली हैं दोज आर ऑथेंटिक और वो हमारी प्रिडिक्शन सही हुई हैं तो विदाउट एनी डाउट यू कैन प्रोसीड विथ अस. एट द सेम टाइम कैसे प्रोसीड करनी है, प्रीमियम काउंसलिंग के चार्जेस क्या हैं, तमाम डिटेल आपको हमारी वेबसाइट admissionmedia.in पे मिल जाएगी. कैसे मिलेगी सीट, कहाँ पे मिलेगी, नॉन क्लिनिकल सीटें, क्लिनिकल सीटें, एक्सवाइजेड सारे ब्रांचेज आपको मिलेंगे. सिर्फ डिपेंड करेगा कि आप काउंसलिंग कैसे करते हो. ऑल इंडिया में नॉन क्लिनिकल ले लिया, स्टेट्स काउंसलिंग से आप बाहर कर दिए जाओगे. इसलिए चॉइस फिलिंग अपने अकॉर्डिंग नहीं, एक एक्सपर्ट के अकॉर्डिंग पुटअप करें. क्लिनिकल सीटें चाहिए तो सिर्फ क्लिनिकल पुटअप करें क्योंकि स्टेट्स में एलिजिबिलिटी जरूरी है. और अगर आपको कोई बोल रहा है कि मैं नेगोशिएशन करा दूंगा या सीटें डिस्काउंटेड रेट में कर दूंगा तो ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी कि ये एग्जैक्टली पॉसिबल तब हुआ करता था जब रिवाइज कट ऑफ होता था बट अप टू ए लेवल तक होता था. मीन्स 25% percentile तो नहीं हुआ है, 10% 15% 20% और 25% तक चीज़ें होती थी, तब नेगोशिएशन पॉसिबल होता था. आज के मोमेंट पे एक्स वाई जेड हर एक कैंडिडेट जिन्होंने नीट पीजी का एग्जाम दिया था दे आर एलिजिबल. तो नेगोशिएशन क्यों होगा, नेगोशिएशन वहां पे होता है जब डिमांड कम हो और सप्लाई बहुत ज्यादा हो. इट्स अ वेरी बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ इकोनॉमिक्स, डिमांड एंड सप्लाई का चेन है. डिमांड ज्यादा है, सप्लाई कम है तो नेगोशिएशन कॉलेज क्यों करेगा आपके लिए, नाइदर यू आर रिलेटिव ऑफ हिम नॉर आई एम. बट फिर भी आपको हम सीटें अलॉट करा के दे सकते हैं, आपके ब्रांच के अकॉर्डिंग आपको बजट अलॉट करा के दे सकते हैं. कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, इन तमाम डिटेल्स के लिए यू कैन कॉन्टेक्ट मी ऑन द गिवन नंबर बिलो, दैट इज 9545-95519. विदाउट एनी डाउट सीटें आपको मिलेंगी, 110% हायर क्लिनिकल सीटें भी मिलेंगी. सिर्फ आपके प्रोसेस और आपके बजट के ऊपर चीजें डिपेंड करेंगी. इन द मीन टाइम अगर आपके पास बजट नहीं है और आप क्लिनिकल सीटें देख रहे हो तो आई विल सजेस्ट यू कि आप अभी से अपने प्रिपरेशन में लग जाओ. नेक्स्ट ईयर का एग्जाम ऑलरेडी आपका मंथ डिक्लेयर कर दिया गया, इट विल बी समवेयर अराउंड मार्च इटसेल्फ. नीट होगा, नेक्स्ट होगा, ये चीजें अभी भी डाउटफुल इसलिए मैं बोल रहा हूँ
क्योंकि आपके जो प्रिस्क्रिप्शन है वहां पे दोनों चीजें मेंशन है. तो आई एम नॉट सेइंग कि नीट होगा या नाइदर आई एम सेइंग नेक्स्ट होगा, इट कैन बी एनी एग्जाम. टिल नाउ कोई क्लेरिफिकेशन नहीं है. जो भी चीजें होंगी जैसे भी होंगी विल इन्फॉर्म यू. बट इन द मीन टाइम क्लिनिकल सीटी आप देख रहे हो, हायर क्लिनिकल भी देख रहे हो, आपके पास बजट है, बजट एक्सीड करने के लिए आप रेडी हो, तो 100% आप प्रोसीड करिए हमारे साथ, आपको सीटी अलॉट करा के देंगे. बाकी काउंसलिंग से रिलेटेड कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए, कोई और क्वेश्चन है, तो आप मुझसे व्हाट्सएप पे क्वेश्चन कर सकते हो. वी विल बी रिप्लाइंग यू एंड आवर टीम विल बी कनेक्टिंग विथ यू, वो आपको रिप्लाई करेंगे. बाकी ग्रुप और चीजों को ज्वाइन करके रखें. थैंक यू एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.